तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो। जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपको गांव की मंडी दिखाई थी, वैसे ही हम आपको गांव का डेयरी फार्म दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं भाईजान, मैं समझता नहीं हूँ गाय के सारे नाम आप ही मुझे बताएंगे। एक ये नर बैल है, ठीक है, ये स्विट्ज़रलैंड जैसी नस्ल का शक्ल दे रहा है, ये देखो इसे। और इस छोटे बिछड़े को आप देख सकते हैं। ये भी आप बताएं कि ये इसकी एज कितनी होगी और ये कौन सी नस्ल का है, कमेंट में बताएं। तो इसको आप देखें, ये मेरे ख्याल से ओरिजिनल प्योर देसी है, ठीक है। और हम आपको दिखाते चले कि ये एक देखें आप, ये एक ही फार्म के अंदर तकरीबन 30 से 40 गायें मौजूद है एक ही फार्म में, इसको देखें आप। और ये मादा गायें हैं बड़ी, ठीक है। ये तकरीबन एक वक्त का 10 किलो दूध देती है मेरे ख्याल से। हमारे साथ जुड़े रहें। ये देख सकते हैं आप, ये भी बहुत शानदार नस्ल की गायें हैं। इसका वजूद आप देखें और इसकी बॉडी चेक करें। ये मेरे ख्याल से एक वक्त का ये भी 8-9 किलो दूध देती होगी। और इस मादा को चेक करें, इसकी चड्डी भी आप देख सकते हैं। इसकी चड्डी देखें और मुझे बताएं कि कैसी मादा है। और इसके साथ ये भी आप देखते चलें, ये भी ओरिजिनल डेयरी गायें हैं। इसकी चड्डी भी आप देख सकते हैं। इसका वजूद, बॉडी और इसकी हर चीज़ चेक करें कि कौन सी नस्ल की है, कमेंट में बताएं। तो ये इस फार्म का मुकम्मल व्यू है। हमारे इलाके में बहुत सख्त गर्मी पड़ती है, इसलिए ये फार्म का डिज़ाइन ये ऐसा बना देते हैं। ये पंखे भी ऊपर आप देख सकते हैं। ये फार्म का मुकम्मल व्यू है। हर किस्म की गायें आपको यहाँ मिल सकती है। ये हमारे गांव का डेयरी फार्म है। तकरीबन 30 से 50 गायें इसमें मौजूद है। ये मुकम्मल व्यू आप देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। जब ये जानवरों को खाना मुहैया करते हैं तो इस शेप की इन्होंने सीमेंट से ये बनाई हुई है, यहाँ खाना मुहैया करते हैं। और ये भी आप देख सकते हैं कैसे कि गांव में फार्म को कैसे शक्ल दी जाती है। और ये पानी पीने का बोरंग है, यहाँ गायें पानी पीती हैं। ये फार्म का मुकम्मल व्यू है। ये बाग जैसा है, बाग के अंदर इन्होंने खेतों में फार्म बनाया हुआ है। और ये एक छोटा सा बिछड़ा, मेरे ख्याल से ये बीमार है, इसलिए इसे सबसे अलहदा कर दिया गया है। और वो सामने आप देख सकते हैं, ये गांव की गायें की खुराक है, भूसा वगैरह।